हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। तो वो खराटे कौन ज्यादा मारता है? मैं। आपको कैसे पता? आप तो सो रहे हैं। मुझे पता चलता है सुबह। अच्छा, सुबह कभी कभी जिस दिन रेखा मारती है खराटे तो मैं उस दिन रिकॉर्ड कर लेता हूँ और सुनाता हूँ कि देखो मैं अकेला नहीं। खराटे बड़े सुर में मारते होगी ना? नहीं भाई? पर क्या होता है खराटे का, ऐसा होता है कि जो पहले सो गया ना वो सुखी है, जो जाग गया फिर उसको जागना पड़ता है खराटे में। मुझे किसी ने बताए थे तो मैं क्या करती थी, विशाल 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 ऐसे थोड़ा सा हिला देती हूँ। अगर खराटे अपने आप आते तो कराटे नहीं आते, पराठे क्यों नहीं अपने आप आते? बनाने क्यों पड़ते हैं? एनीवे सर, आप मल्टी टैलेंटेड हैं। जैसे आपने कहा कि एक्टिंग नहीं मैंने अभी तक की, हालांकि आप एक्चुअली आपने कभी स्टेज प्ले वगैरह पे कभी एक्टिंग नहीं की? नहीं, मैं बहुत ही खराब एक्टर हूँ एक्चुअली। वो कैमरे के पीछे से ठीक है मेरे लिए। अच्छा। कैमरा ऑन होते ही कुछ मेरी हालत खराब हो जाती है। सर, मैं आपको एक और फील देने के लिए को स्टार आपको ओरिजिनल देता हूँ, आपकी खुद की बीवी। अगर आप इनको रोमांटिक डायलॉग बोलना हो, वैसे कोई भी, कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है, आज कुछ भी जो आपका दिल करे, वैसे ही कुछ भी सर। थैंक यू। So sweet। नहीं, मैं एक काम कर सकता हूँ मैं, अगर आप चाहें तो। मैं इन क्लोजेट शायर भी हूँ, मैं पोइट्री भी करता हूँ। और इस बार गुलजार साहब ने मुझे एक धमकी दी हुई है। क्या? कि मुझे इस आने वाले साल में अपनी पोइट्री की बुक छापनी है। अच्छा, क्या बात है। तो फाइनली मुझे, क्योंकि मुझे बड़ी शर्म आती थी कि अपनी पोइट्री, क्योंकि मैं कभी शेयर नहीं पर कब तक आप कर रहे हैं रिलीज सर? मेरे ख्याल से अगले 6-7 महीने में रिलीज होनी चाहिए। तो मैं उसमें से एक नज्म एक सुना सकता हूँ जो रेखा के लिए लिखी है मुझे, क्योंकि मैं जी प्लीज फोन से देख के सुना लेता हूँ। सर, और क्या क्या कर लेते हैं आप? घुड़सवारी भी कर लेते हैं? इतने टैलेंट एक इंसान में कैसे हो सकते हैं? तो ये एक नज्म है रेखा के लिए, वो मैं सुनाता हूँ आपको। जी। कि अकेला छोड़ के घर में न मुझको जाया करो। वाह, पहली ही लाइन में इतना रोमांस। अकेला छोड़ के घर में न मुझको जाया करो, ऑन होता नहीं है टीवी तुम न देखो तो। हाय कमाल कर दी। क्या बात है। ऑन होता नहीं है टीवी तुम न देखो तो, और ताला भी कहाँ खुलता है अलमारी का। तुम्हारे जाते ही नल को जुकाम होता है, टपकने लगता है टप टप ये बदतमीज मुआ। हवा से मिलके पर्दे रात भर डराते हैं। वाह, क्या बात है। हवा से मिलके पर्दे रात भर डराते हैं, तमाम बत्तियां एसी भी और इंटरनेट जाम हो जाते हैं सारे के सारे बेवजह। वाह। तमाम बत्तियां एसी भी और इंटरनेट जाम हो जाते हैं सारे के सारे बेवजह चलने लगते हैं तुम्हारे लौटने पे। वाह, क्या बात है। मेरे खिलाफ कई साजिशें सी होती हैं, अकेला छोड़ के घर में ना मुझको जाया करो। भाई, जैसे विशाल सर, रेखा मैम, दोनों मियाँ बीवी इतने टैलेंटेड हैं, वैसे ही हमारे जितने भी यहाँ पे दर्शक मौजूद हैं, आप में से भी बहुत सारे ऐसे लोग होते होंगे जिनकी बीवियों में कोई टैलेंट है, या उनके पतियों में कोई टैलेंट है, या टैलेंट है भी नहीं, बीवियों को लगता है कि है और पतियों को झेलना पड़ता है, या सेम टू विमेंस। जी सर। हेलो जी, नमस्कार। ये मेरी वाइफ बैठी हैं, इनमें भी बहुत टैलेंट है। अच्छा जी। क्योंकि ये मेरे साथ 30 साल से मेरे साथ रह रही हैं। एक टैलेंट तो मुझे पता है, ये सवेरे पराठे खिलाती हैं आपको 4 मूली के वो सारा दिन जो होता है वो ये इन्हीं को बर्दाश्त करना पड़ता है। आज तो नहीं खा के आए? नहीं, आज नहीं खाए सर। मेरे मुझे लगा ऑडियंस ने सांस रोकी हुई, पता नहीं। आज नहीं खाया। नहीं तो कहाँ से आए सर आप? मैं सर दिल्ली से आया हूँ। तो क्या टैलेंट है सर? टैलेंट है कपड़े की सिलाई करना, मेरा स्वेटर बनाने का। लेकिन ये 15 साल से मेरे पास स्वेटर बनाती जा रही है। जब भी स्वेटर बनाती है, कभी नाभि से ऊंचा कर देती है, कभी बाजू छोटा कर देती है। लेकिन कपिल सर, मेरे को इनसे इतना प्यार है, मैं स्वेटर नीचे ऊपर कमीज पहन लेता हूँ। लेकिन कपिल सर, एक बात की मेरे को समझ नहीं आती, बेटों का स्वेटर बनाती है, बिल्कुल ठीक होता है, कभी गड़बड़ नहीं होती। आप गड़बड़ आपकी तरफ से, आपने साइज बढ़ा दिया होगा ना। मेरे 15 स्वेटर मेरे पास खराब पड़े हुए हैं, लेकिन मैं उनको आज भी पहन रहा हूँ। अब आप देखो, बेल्ट जो है ना, वो सामने देखनी चाहिए, आपकी बेल्ट जमीन को देख रही है। यार, डिटेलिंग है आपकी। ये देखो, वाह, क्या बात है। इनकी जो बेल्ट है वो डाउन टू अर्थ है। सर कपिल जी, मेरी जब शादी हुई थी तो मेरा वेट था 60 kg। 60 kg। आज मेरा वेट है 140।
तो ये सब इनकी मेहरबानी है। सर आपका वजन उस समय सही था, अगर इतना होता तो घोड़ी तो बहुत बददुआएं देती आपको। कपिल, इनको अवार्ड आज पक्का मिलना चाहिए। पक्का, ये पक्का। पहला शख्स देखा मैं जिसकी घरवाली एक शब्द नहीं बोली और बोले चला जा रहा है। नहीं बोले चला जा रहा है। एक शब्द नहीं बोली बाई गॉड कह रहा हूँ। काम क्या करते हैं आप? एक मिनट यार, एक मिनट सर मेरा अब मेरी बेल्ट से पेचा लड़ा लो। क्या बात है, बड़े मनोरंजक है सर आप। आइए विशाल जी, रेखा जी, हमारे शो की एक रवायत है, जब भी हमारे कोई बड़े ही मनोरंजक हमारे दर्शक आते हैं तो हम उनको एक खूबसूरत सा गिफ्ट देते हैं। आज तो मेरे लिए कुछ ऐसा हुआ कभी नहीं, मैं बता नहीं सकता। बता नहीं सकता के चक्कर में इतना कुछ बता जाते हैं, और कैसे बता नहीं सकता। मेरा ये कंडीशन है कि मैं आज जो चीज मांगता, हाँ, इससे ज्यादा कोई मैं मांग नहीं सकता था बस। so sweet of you। बहुत बहुत शुक्रिया आपके प्यार के लिए। शुक्रिया सर। No, महाराज बाबू, थैंक यू महाराज, यू वेरी एंटरटेनिंग, वेरी एंटरटेनिंग। भाई गॉड कह रहा हूँ, मैंने जफ्फी डाली है, ये नहीं पता लगा जफ्फी इधर थी कि इधर थी। पर सर एक्चुअली नहीं, वॉक किया करें आप, वॉक वो करते कि नहीं आप? नहीं करता सर नहीं। किया करें ना, आप इतने मनोरंजक इंसान हैं, अपनी सेहत का भी ख्याल रखें। हाँ, क्योंकि हम लोग ये मेरे साथ अपना भाई बच्चा बना लीजिए। आपको बच्चा बना लूं? आपके अंदर 10-12 बच्चे लग रहे हैं मुझे। पर सर मैं आपको बताता हूं, मैंने मेहनत करके मैंने 10 किलो कम किया अपना सर। सेहत बहुत बड़ी चीज है सर, आप इतने प्यारे इंसान हैं, सेहत का जरूर ख्याल रखें, वॉक जरूर किया करें। बहुत बहुत शुक्रिया शो में आने के लिए, बहुत अच्छा लगा आपसे मिलके। और कोई मेरे दोस्त, हमारी बहन जिनको ऐसी कोई कंप्लेंट है? अच्छा सब मर्दों को कंप्लेंट है, आओ भाई आपकी क्या कंप्लेंट है? सर आप बहुत अच्छी अच्छी बातें करते हैं शादीशुदा लोगों के ऊपर सर, लेकिन मेरा तो शुरू होने से पहले ही मतलब सब खराब हो गया। क्या हो गया? एक्चुअली सर मेरी फियोन्सी थी, आई मीन है अभी। हाँ जी। तो उससे मेरा झगड़ा हो गया। किस बात पे लेके? सर मैं बहुत शॉर्ट टेम्पर हूँ, मुझे बहुत गुस्सा आता है। अच्छा। तो इस वजह से ये बात फैमिली तक पहुँच गई। अच्छा आओ मेरे गुलशन ग्रोवर, किस बात पे गुस्सा आता तुम्हें? क्रोध तो बहुत बड़ा विनाशकारी है, क्रोध तो करना नहीं चाहिए। तो मैं आपका ये जो शो है लाखों लोग देखते हैं, करोड़ों, तो लाखों करोड़ों। तो सर मैं ये नेशनल टीवी के सामने मैं उससे माफी मांगना चाहता हूँ। So sweet। ये बहुत अच्छी बात है कि आप कन्फेस कर रहे हैं। मैं उसे माफी मांगना चाहता हूँ। यार हम तो शादी के बाद माफिया मांगते, तू पहले ही मांगे जा रहा है। हाँ जी सर। ये बहुत बड़ी बात है कि आप कन्फेस कर रहे हो नेशनल टीवी पे। आपने गुस्से में उनको कुछ बोला होगा जो उन्होंने गुस्सा कर लिया, पर हमारी प्रार्थना है कि वो मान जाए। अगर वो नहीं मानी तो मैं समझूंगा कि समझदार है। सर अगर मान गई, अगर मतलब नसीब में हुआ तो सर मैं वापस उसे लेके आऊंगा शो पे। नहीं मान जाएगी तो कहीं शादी करके घूमने फिरने जाना, क्यों टाइम वेस्ट करना है सर? एक काम करना, अकेले में जाके पैर वैर पड़ के थोड़ा मामला खत्म कर। एक्चुअली बोलना अकेले में मिलना चाहता हूँ, जैसे ही दरवाजा बंद होगा ना पैर पड़ जाना। तो देख रहा है, उसी ने देखा, सारी उम्र किसी को बताएगी ना, अपना गुन्नी रहना, ठीक है? सर प्लीज इसे कट मत कीजिएगा सर, प्लीज। ये जो तुम्हें क्या लग रहा है मैं टाइम वेस्ट कर रहा हूँ इतनी देर से? क्या बात है, हमारे दर्शक देख लो, एडिटोरियल पॉइंट ऑफ व्यू से आते हैं आजकल। पर ऑल द बेस्ट। थैंक यू सर, थैंक यू सो मच। शुक्रिया। पापा, पापा, कपूर, तुमने पापा को देखा? हमारे पापा देखने वाली चीजें हैं। इनके पापा तो पैदा हुए, माँ ने नहीं देखा बाद में। उन जैसे दिखाया करता ये आपका बच्चा। तो इनकी दादी जो है वो डॉक्टर कहती आई एम सॉरी, मेरी ये इंटेंशन नहीं थी। हाँ तो ठीक है, तुम पापा को मत देखो, मुझे देख लो। अच्छा जब मेन बेस ही खराब है, उसकी शाखाएं, मतलब क्यों इंटरेस्ट लूंगा मैं? कैसे तुम्हें देख लो भी? अच्छा वो या तो वो करके बता, वो जो करती है तो सोसाइटी फंक्शन में, सर ये ऐसे पूरी जीभ निकाल के ना खड़े खड़े ऐसे जमीन में से चिप्स उठा लेती है, कब वो करके दिखा। क्या बात बोल रहे हो तुम? किसकी जीभ इतनी लंबी हो सके? तुम हटो एक सेकंड। हेलो विशाल सर। हेलो रेखा मैम। हाय हाय हाय। तुम बता नहीं सकते थे कि रेखा मैम और विशाल सर आ रहे हैं? तू बड़ी डोनाल्ड ट्रम्प की बेटी, तो तेरे से पूछ के काम करेंगे हम क्यों बताएंगे? अरे लेकिन मैं भी तो तुम्हें घर की सारी बातें बताती हूँ। सारी बातें क्या, एक ही बात रोज बताती है, आज हमारे घर में खाना नहीं बना।
ये इसने आज तक नहीं बताया कि मिट्टी का तेल पीती, पता है आपको? तुमने कौन सा मेरी मूवी दिया जलते हुए देखा है? कुछ भी बोलते हो तुम कप्पू, तुम चुप रहो। मैम पता है मेरी पूरी फैमिली आपकी बहुत बड़ी फैन है, बहुत बड़ी, स्पेशली पापा, वो तो आपकी सिंगिंग के पीछे पागल है। सिंगिंग के पीछे 3 वर्ड क्यों लगाए? वो वैसे ही पागल है वो तो। कप्पू वैसे ही पागल है, नहीं तो कौन डॉक्टर आदमी ऐसे चलता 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 बीच में ऐसे करता है। जा, आप झूठ बोल रही है तुम। मैं सच बोल रही हूँ विशाल सर, वो आपके फिल्मों के भी बहुत बड़े फैन है, बहुत वो बड़े। इसलिए फैन है विशाल सर आपके, उनको लगता है कमीने आपने उनके ऊपर बनाई है। तुम कैसी बातें कर रहे हो? सच्ची। इधर आके बैठ के बात कर, कैमरा की तरफ बात करते हैं। हाँ और बता। तो गाना तो तुम भी ठीक ठाक गा लेते हो। मैं तो बहुत कुछ करता हूँ, तू भी करा करना कुछ। हाँ मतलब म्यूजिक का शौक मुझे भी है, लेकिन मुझे सही गुरु नहीं मिला पाजी। अभी जा जाके अंदर अपना काम कर। नहीं मैं अंदर नहीं जाऊंगी, पेशेंट को संभालने के लिए कोई नहीं है। एक तो सुबह से पापा नहीं मिल रहे, पता नहीं बम्पर कहाँ मर गई है। कहाँ बम्पर? अच्छा एक्टिंग का मतलब ये नहीं कि एक्टिंग करनी होती है, अगर पीना ही था तो पी लेता, इसको फूंक क्या मार रहा है? हमें इतनी दूर से दिख, पी इसको। प्रॉपर कर, प्रॉपर काम करो, कोई काम चोरी नहीं चलेगी इस शो में। करो, पियो इसको। ये जूस किसका है? आंवले का मैडम। वो तो मुझे पता है, यहाँ स्टार कौन है? कपिल शर्मा। चल निकल, निकल। नमस्ते विशाल जी, नमस्ते रेखा जी। आई एम बम्पर, रहती हूँ अपने दम पर। और तू बात भी कम कर, अंदर जाके अपना काम कर। कब से ढूंढ रही हूँ मैं, तुम कहाँ गुलछड़े उड़ा रही थी? हाँ तो गुलछर्रे मेरे हैं, मैं कहीं भी उड़ाऊं। गुल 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 गिल गिल बिल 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 गुल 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 गिल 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 बिल बिल को। ये गलत लिरिक्स हैं। तो मुझे जैसी शक्ल दिखाई देती है उसके हिसाब से लिरिक्स चेंज हो जाते हैं। वैसे भी आपको भी तमीज होनी चाहिए ना, आप एक म्यूजिक लेजेंड से बात कर रही हैं। जी हाँ, आप लोगों ने सही सुना, मैंने अपनी एक म्यूजिक कंपनी खोल ली है। जी हाँ, मुझे पता तू इधर पेट पे शटर लगा के अपना मॉल भी खोल सकती है। तुम ड्रम जैसी हो, इसका मतलब ये नहीं कि म्यूजिक कंपनी शुरू कर दूं। देखो सरला, तुम भी एक लड़की हो, मैं भी एक लड़की हूँ। आई एम ओरिजिनल, यू आर एन असेंबल्ड पीस। शाबाश, सत्य और अहिंसा। But everything is fair in love, war and comedy show. तो आओ दो हाथ डोमेस्टिक वायलेंस हो जाए। पापा, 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 पापा। मैं बताऊं रेखा जी, विशाल जी, आज मुझे आपके आशीर्वाद की सख्त जरूरत है। प्लीज दीजिए ना आशीर्वाद। आशीर्वाद भीख मांग रही है? नहीं, सख्ती से। शुक्रिया। वैसे एक गायिका की बातें गायिका ही समझ सकती है। हाँ ये तो ये कहना पड़ूंगा सर, ये इतनी मतलब टैलेंटेड है ना, जो छोटा वाला तबला होता है ना, उसको अचार लगा के खा के जाती है। कई बार देखा मैंने। कपूर शर्मा, मैं कब से देख रही हूँ आप मुसलसल बेकार की बातें कर रहे हैं। ये देखा आपने, सुना आपने मैंने किस तरह उद्रू भाषा को यूज किया है? क्या मुसलसल? उद्रू क्या होता है? उधरू भाई। लेकिन रेखा जी देखा आपने? रेखा जी देखा, रेखा जी देखा, देखा रेखा, रेखा देखा, देखा रेखा, देखा देखा, रेखा रेखा, रेखा देखा, देखा। देखिए मैं कोशिश नहीं भी करती हूँ ना, तो भी ऐसी तुकबंदी मेरे से हो जाती है। और टैलेंट इतना भरा हुआ है ना मेरे अंदर, मैं कुछ कर नहीं पाती हूँ। और बाकी आपने देख लिया कि उर्दू भाषा पे कैसी पकड़ है मेरी। बहुत ज्यादा पकड़ है इसकी। मतलब ये तो उर्दू पकड़ती है तो ऐसे कस के पकड़ती ना कि उसका दूर निकल जाता, उड़ उड़ रह जाता उसका। बहुत पकड़ है इसकी। कपूर शर्मा, आप मुझे छोटा मोटा ना समझे, क्योंकि वो मैं हूँ। लेकिन संगीत के मामले में बहुत मामले। क्या बात है? उद्रू, यू डोंट नो एनी उद्रू।
संगीत के मामले में मैं बहुत बड़े संगीत के घराने से निकल के आई हूँ। बहुत बड़े घराने से निकल पड़ेगा, छोटे में तो अटक जाएगी तू। पर देखो, तुम बहुत बड़े घराने से निकली। आज अगर चाहो तो तुम्हारे अंदर से 3 घराने निकल सकते हैं। 3 घराने, एक नगाड़ा और फ्लूट तो अनगिनत। विशाल जी, ये वाला जो ट्रम्पेटर है ये बजता रहेगा, इसे इग्नोर कीजिए, रहने दीजिए। लेकिन रेखा जी, मैं आपको बताना चाहूंगी कि आप जिस तरह क्रिकेट की फैन है ना, उसी तरह मैं भी क्रिकेट की फैन हूँ और आपकी तरह हर मैच में भी स्टेडियम में जाके देखती हूँ। मेरा तो जरूरी है ना, तो स्टेडियम के बिना मैच कैसे होगा? रेखा जी के पास टाइम कहाँ है मैच देखने जाने का? अच्छा, तो सिद्धू जी का झूठ बोलते हैं, हमेशा बोलते रहते हैं, ओहो क्या शॉट है, बॉल गई सीमा रेखा के बाहर। अब वहां पे अगर रेखा जी अपनी फ्रेंड सीमा के साथ नहीं बैठी हुई है तो बॉल कौन सी सीमा रेखा के बाहर जा रही है? लेकिन विशाल जी, मानना पड़ेगा, सही में आप बहुत लकी हैं। आपकी रेखा कितनी सीधी है। मेरी रेखाएं देखिए, सब टेढ़ी मेढ़ी पता नहीं कहाँ जा रही है। सीमा रेखा छोड़, तू अपना पेट पकड़। अंधेरी वेस्ट में खड़ी होती है तो दाईं तरफ वाला ईस्ट पे जाता है। तो ठीक रहा कर, तू फिट हो जा। विशाल जी, आपने 7 खून माफ बनाई थी ना, मुझे बस 1 खून माफ करवा दी। 1 खून माफ कर, मेरी जिंदगी की सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। किसे मारना चाहते हैं आप? तो देख, मेरी बात सुन, ऐसे तेरी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होने वाली। तो काम कर, चाहे थोड़ा थोड़ा शुरू कर, 200-200 ग्राम करके अपने आप को मुंबई के बाहर फेंकना शुरू कर। तेरा कुछ अच्छा होगा, आई एम टेलिंग यू। आपसे तो मैं बाद में निपटती हूँ। वैसे प्रॉब्लम से मुझे याद आया, क्या हुआ था ना कि मैं ऐसी ना सिंगर तो मैं बन गई हूँ, काफी उच्च कोटि की। सुनाओ तो सही, पहले उनको कुछ अपना ऑडिशन ही दे दो, कुछ थोड़ा बहुत। 4 इतने बड़े म्यूजिक डायरेक्टर हैं, 2 सुर तो लगा के दिखाओ। वो दीजिए ना, वो सबको देते हैं जो भी है वो। हाँ, कुछ भी माइनस प्लस वो वाला वो। ये क्या कर रही है? मैं अपने आप को तैयार कर रही हूँ। प्रेपरेशन भी कोई चीज होती है, आपको आदत नहीं है लगता है उसकी। ये मेरी बात सुनो बाजी, ये ना पक्का किसी कवाल को जिंदा निकल गई है ये। वो तेरे को निकल नहीं रहा, वो भी हारमोनियम समेत। ये क्या कर रही हो बम्पर? गला साफ तो करते हैं ना, गाते हैं तो सर करते हैं ना गला साफ। बुलाओ अपने राइटर को, बुलाओ, गला साफ करते हैं। 1 मिनट आप राइटर से मिल लीजिए। राइटर साहब, आप आइए जरा। नसीरुद्दीन क्या है? नसीर भाई। विशाल जी आदाब, रेखा जी आदाब। आदाब। इस नाचीज को शमशेर नागपुरी कहते हैं। नागपुर से पहले तो संतरे आते थे। ये एक्सीडेंट हुआ, चीकू कहाँ से आ गया ये? यहाँ पे आने से पहले ट्रक के नीचे आए थे। साहब, चीकू पिलपिला नहीं है, दबा के देख लीजिए, आज भी कड़क मिलेगा। वैसे विशाल जी, आपने शमशेर नागपुरी का नाम तो सुना ही होगा। ये जैसे वो बड़े बड़े शायर होते हैं ना, साहिर लुधियानवी, और तो अपने नाम के आगे शहर का नाम इसलिए लगाते हैं ताकि वो अपने शहर के नाम को रोशन कर सकें। ये वाले जो शायर होते हैं ना, ये अपने नाम के आगे इस तरह अपने शहर का नाम लगाते हैं ताकि इन्हें कोई पीट वीट दे और मार मूर के कहीं ऐसे रख दे ना, तो लोग उठा के इनके शहर इन्हें पहुंचा दें, बस इसलिए लगाते हैं, और कुछ नहीं है। बस देखिए, तहजीब से बात कीजिए। शट अप। हाँ, ऐसे तमीज से बात करिए। तो आप जरा तहजीब से बात कीजिए, हम गालिब की विरासत से हैं। ओहो, कहाँ गालिब, आप उनके आगे गाली हैं। हमारी लिखाई नहीं, बड़े बड़ों को राह दिखाई है। हाँ नहीं, ये करेक्ट कह रहे हैं। ये जो बड़े बड़े होर्डिंग्स होते हैं ना हाईवेज के ऊपर, उनके ऊपर जितने होर्डिंग्स हैं उन पे सब इन्होंने ही लिखा है। यहाँ से आगे से दाएं मुड़िए, बदलापुर 200 किलोमीटर आगे, ये सब इन्होंने ही लिखा है।
वैसे लिखते क्या आप? शेरो शायरी, गजल वगैरह क्या लिखते हैं आप? नहीं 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 मुक्का मारो, अटक गया इनका। नहीं साहब, मैं साफ सुनाइए ना, आप सुनाने क्या आए हैं? अम्मी ने रखा था किताब में एक पुराना नोट, लिखा था दूध वाले को दे देना, तू मत खाना हरामखोर। आई एम जीनियस। ये आपने ये जो अपने पर्सनल लाइफ की ये इंसिडेंट मत सुनाई है हमें। आपने मेरे बारे में कुछ एक प्यार भरा शेर लिखा था ना? हाँ, थूक वाला जी। उसमें लिखा है, खकार के बिना थूकने का मजा नहीं जब तक की आवाज आती नहीं। क्या खत्म हो गया क्या शेर? आप घबराइए मत, आप टेंशन मत लीजिए। राइटर को मैं लेकर आई हूँ तो इनका पेमेंट भी मुझे ही करना होगा। आप आइए ना मेरे साथ। मैं आपका पेमेंट करती हूँ। मैं इनका पेमेंट करके आई। एक बार विशाल सर और रेखा मैम के लिए जोरदार तालियां हो जाए। सर आइए सर। हाँ, एक सेल्फी आप दोनों के साथ हो जाए। थैंक यू सो मच विशाल सर। और आप ऐसे ही एंटरटेन करते रहे अच्छी अच्छी फिल्मों से, और ऐसे ही आप अपनी मधुर आवाज से सारी दुनिया को एंटरटेन करते रहे। थैंक यू सो मच। थैंक यू। जोरदार तालियां एक बार। For more updates, subscribe to our channel, click the show links and enjoy watching the videos.